will not be shown, should not be brought into the house. I advise the members, if you are determined, you don't want to have 0 hour, very important issues. 10 important issues are there, special mentions are there. You don't want special mentions, you don't want 0 hour, you don't want house to run. Crores of rupees are being spent on this house and people are getting dismayed for what is happening in this house. They, Arnav Singh Yadav, they to bring conduct, nothing will go on record, nothing will go on record. Why are you wasting your energy? विधि शिक्षण संस्थानों में विधि शिक्षा प्राप्त करने की इच्छा रखने वाले कमजोर वर्ग के छात्रों के साथ भाषा के आधार पर हो रहे अन्याय की ओर सदन और सरकार का ध्यान आकर्षित करना चाहिए। मानव देश के अंदर कुछ लंबे संस्थान है जिनमें विधि शिक्षा में प्रवेश लेने हेतु प्रवेश परीक्षा केवल इन शिक्षण संस्थानों में प्रवेश अंग्रेजी भाषा न जानने वाले छात्रों को स्थगित कर दी गई है। सभापति की तरफ से बाकायदा इसका ऐलान किया गया। विपक्ष के तमाम सांसद बेल में आ गए थे, बेल में हंगामा कर रहे थे, लगातार चेयर की तरफ से उनको समझाने की कोशिश की जा रही थी। निलंबन के मुद्दे पर विपक्ष के सांसदों का राज्यसभा में हंगामा चल रहा था। 0 आवर की कार्रवाई शुरू कर दी गई थी चेयर की तरफ से, लेकिन हंगामा जब खत्म नहीं हुआ, नहीं रुका, तब चेयर की तरफ से, सभापति की तरफ से राज्यसभा को दोपहर 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। तो निलंबन पर 12 सांसदों के निलंबन की कार्रवाई को रद्द करने की मांग करते हुए, वापसी की मांग करते हुए विपक्ष के सांसद वेल में थे और उसके बाद अब राज्यसभा की कार्रवाई दोपहर 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। और चलिए अब सीधे रुख कर लेते हैं लोकसभा का, वहां पर भी कार्यवाही शुरू हो चुकी है। क्या पोजीशन है, आगे क्या सैंक्शन होने वाला, उसकी मैं सूची आपको अवगत कराता हूँ। के प्रेमचंदन जी, थैंक यू स्पीकर सर। Sir, I welcome the step taken by the Indian Railway to have the 100% electrification of the entire route in the Indian Railway. And it's a welcoming step because in order to save the fuel and also in order to have the green energy, definitely it is a welcome step on the path of the railway. Sir, from my constituency, series of representation have been given by me, out of which in serial number 62 of your answer, sorry, 63 of your answer, Kollam to Punallur sector has already been, work has already been started, and I have given a specific representation regarding Punallur to Chengota, that is bordering state of Tamil Nadu and Kerala, but unfortunately that is missing in the list. But already administrative sanction has already been given for the electrification of Punallur to Chengota. I would like to seek the clarification from the Honorable Minister for expediting the process of electrification from the entire route from Kollam to Punallur and then from Punallur to Chengota. Total electrification is highly required. I would like to know what the position, what the status by which this work will be completed by which time. Thank you very much, sir. Sir, the section mentioned by Honorable Member has recently been sanctioned by the Railway Board and the progress on this project will also happen now. I'll request the Honorable Member to visit the site and see whether any progress, and if there is any delay, please do inform me. I'll make sure that the progress happens. Shri Jagdimpa Pal Ji. तो देखिए लोकसभा में भी फिलहाल हंगामा हो रहा है, लेकिन राज्यसभा में शुरुआत जैसे ही हुई हंगामा शुरू हुआ और उसके बाद 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। सीधे रुक कर लेंगे, हमारे साथ अंकित इस वक्त जुड़ गए सीधा। अंकित, अंदाजा था इसी बात का कि आज भी कैसे चलेगी कार्रवाई, शुरुआत ही हंगामे के साथ हुई और राज्यसभा तो स्थगित हो गई है 12 बजे तक के लिए। और इसकी जो वानगी हमको जो सुबह 10 बजे दिख गई थी, जब समूचा विपक्ष राज्यसभा के जो सांसद थे, विपक्षी सांसद, वो सभी जो गांधी प्रतिमा के सामने विरोध प्रदर्शन पर जुटे और अभी भी जो निलंबित सांसद है वो गांधी प्रतिमा के सामने धरना दे रहे हैं। विपक्ष की एक सुर में यही मांग है कि जो निलंबित सांसद है उनका निलंबन वापस हो, क्योंकि ये निलंबन नियमों के खिलाफ है। हालांकि सरकार की अपनी बात है, सरकार का कहना है कि संसद का इस तरीके से गरिमा गिराने का काम किया गया, इस वजह से निलंबन हुआ है। लेकिन विपक्ष एकजुट है, विपक्ष का यही कहना है कि ये पिछले
में जो हंगामा हुआ था इस सत्र में कार्रवाई की गई है और ये नियमों को ताक पर रखकर की गई है। विपक्ष की आवाज दबाने की कोशिश है तो विपक्ष इस मुद्दे पर लामबंद है और इसी वजह से कई सारे अहम मुद्दे जिन पर अभी चर्चा होनी थी, जिसमें महंगाई का मुद्दा भी था लेकिन जिस पर जो चर्चा के लिए नोटिस दिया गया था लेकिन उस मुद्दे पर भी चर्चा नहीं हो सकी है। क्यों? क्योंकि विपक्ष का लगातार हंगामा जारी था और राज्यसभा की कार्रवाई 12 बजे तक स्थगित हुई है, वहीं लोकसभा में भी अभी हंगामा जारी है। जी अंकित, तो लोकसभा में भी हंगामा चल रहा है, हालांकि वहां प्रश्नकाल फिर भी चलने दे रहे हैं। सांसदों की तादाद उतनी ज्यादा नहीं है वेल में और इस वजह से लोकसभा की कार्रवाई चल पा रही, लेकिन राज्यसभा में जबरदस्त विरोध प्रदर्शन था जिसकी वजह से राज्यसभा की कार्रवाई को दोपहर 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया। अभी छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, आगे दिखाएंगे आपको सदन के बाहर और अंदर हंगामा ही हंगामा। ABP News आपको रखे आगे।